नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे खर्राटे पे। खर्राटे और स्लीप एपनिया, इन दोनों पे आज हम चर्चा करेंगे। और खर्राटे की समस्या को अगर हम बात करें तो आजकल बहुत से लोग हैं जिनमें समस्याएं काफ़ी कॉमन हो चुकी है और इतने लंबे लंबे इतने बड़े बड़े खर्राटे आते हैं कि कोई उनके साथ सो ही नहीं सकता। तो आज हम कुछ क्रियाएं, योगिक क्रियाएं आपको बताएंगे जिसको करके आप खर्राटे की समस्या से और साथ में स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम जो है, स्लीप एपनिया के अंदर क्या होता है कि रात को सोते सोते अचानक श्वास आना बंद हो जाता है, आपकी जो श्वास नली है वो सिकुड़ जाती है। तो ये भी एक तरह की बहुत बड़ी समस्या है। एलोपैथी में इन खर्राटे और स्लीप एपनिया कोई इलाज है नहीं, लेकिन आप कुछ प्राणायाम करके इसको पूरी तरह क्योर कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं। तो पहला प्राणायाम तो है इसके अंदर उज्जाई प्राणायाम। तो उज्जाई प्राणायाम करने के लिए इस प्रकार आप मुद्रा में बैठ जाएं, कमर को सीधे रखें और इस उच्चारण के साथ आपको श्वास लेना है। डिटेल वीडियो हमने उज्जाई पे ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं। एक बार देखिए। इस प्रकार उच्चारण करते हुए हमने श्वास को अंदर भरा, कुंभक लगा के थोड़ी देर रुका। यहाँ पे जालंधर बंद के साथ कुंभक लगाते हैं हमने। यहाँ पे गले को लॉक कर दिया ताकि जो श्वास भरा है वो अंदर है। थोड़ी देर रोकने के बाद दाएं नाक को बंद करके बाएं से श्वास को छोड़ देंगे। एक बार फिर देखिए, यहाँ से का उच्चारण करके इस उच्चारण के साथ में हमें श्वास को अंदर लेना है। तो ये साउंड होगा, इसके साथ इनहेल करेंगे, थोड़ी देर रोकेंगे, उसके बाद इसको एक्सहेल कर देंगे। एक बार फिर देखिए। फिर दाएं नासिका को बंद करके बाएं साइड से हम एक्सहेल कर देंगे। तो ये तो हुआ पहला प्राणायाम। जिन लोगों को हार्ट की प्रॉब्लम है या हार्ट की समस्या भी साथ में है, वो बिना लॉक करे भी इसको कर सकते हैं। इस प्रकार श्वास लेना है और फिर छोड़ना है। दूसरा है कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति प्राणायाम भी आप करते हैं। एक्सहेल, एक्टिव एक्सहेल, हमें श्वास को गति के साथ छोड़ना है। जैसे छोड़ेंगे पेट अंदर की तरफ जाएगा, जितने भी टॉक्सिन्स होंगे निकलेंगे, रेस्पिरेटरी सिस्टम आपका मजबूत होगा। तो जो लोग कफ की समस्या होती है उनको सबसे ज़्यादा खर्राटे की प्रॉब्लम होती है, उनको स्लीप एपनिया की प्रॉब्लम होती है, वो लोग मोटे ज़्यादा होते हैं, तो जिनका कफ दोष बढ़ा हुआ होता है। तो कपालभाति कफ दोष को खत्म करने के लिए अचूक प्राणायाम है। तो इसको आप इस तरह स्ट्रोक करें। एक स्ट्रोक आप 1 सेकंड में लगाएं, तो 1 मिनट में 60 स्ट्रोक लगाएं। 5 से 10 मिनट आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इससे स्लीप एपनिया और खर्राटे दोनों की समस्याएं खत्म होती है। अगली जो क्रिया है वो है सिंहासन। सिंहासन करने के लिए सबसे पहले हम वज्रासन में बैठ जाएंगे। तो इस प्रकार वज्रासन में हम बैठ गए। अब दोनों पैरों को आगे से इस प्रकार ओपन कर लेंगे, पीछे से दोनों पैरों के अंगूठे मिले हुए होंगे। इस प्रकार जितना आप ओपन कर सके उसको खोल लें। हाथों को शरीर की तरफ इस प्रकार रखें, अंगुलियां शरीर के अंदर रहनी चाहिए और आप इस प्रकार अपने चेस्ट को बाहर निकालें। तो ये तो इसकी पोजीशन हो गई कि हमें किस प्रकार से सिंहासन की स्थिति में आना है। तो उंगली अंदर की तरफ रखते हुए तौलिए को टिकाएं घुटनों के पास में, चेस्ट को बाहर निकालें, गर्दन को इस प्रकार करें। अब हमें जीभ को बाहर निकालना है और जीभ को बाहर निकालते हुए हमें गर्जना करनी है, जिस प्रकार सिंह गर्जना करता है। एक बार देखिए। इनहेल किया, इस प्रकार आपको सिंहासन करना है। इसमें आप आंखों को खोल के अपने दोनों आंखों को नासिका पे केंद्रित भी कर सकते हैं। अगर आप आंखों को सेंट्रलाइज नहीं कर पाए नोस्ट्रिल पे, तो आप नॉर्मली आंखों को बंद करके भी इसको कर सकते हैं। एक बार फिर आपको करके बताते हैं कि किस प्रकार सिंहासन किया जाता है। दोनों हाथों को इस प्रकार यहाँ टिकाएंगे, अंगुली अंदर की तरफ होगी। अब हम
श्वास को अंदर लेंगे और जीभ को पूरा बाहर निकाल के, जितना जीभ बाहर निकल सकती है मुंह को पूरा खोल के हमें श्वास को बाहर निकालना होता है। एक बार देखिए, तो इस प्रकार आप ये सिंहासन कर सकते हैं। इसको आप 10 से 12 बार करें तो इससे आपकी खर्राटे की प्रॉब्लम कम होगी। साथ में जो आपका स्वर है और जो थायराइड की प्रॉब्लम है, जिनको थ्रोट इन्फेक्शन रहता है, उसमें भी काफ़ी फायदेमंद है। तो रेगुलर इनकी प्रैक्टिस करें और खर्राटे जैसी शर्मिंदगी वाली बीमारी से आप छुटकारा पाएँ। वीडियो अच्छा लगा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।